ब्रांच में यूनिट एम्प्टी आने की सूरत में सबसे पहले यूनिट कोई ब्लॉकेज को चेक करें। उसके लिए यूनिट के साथ नाइट्रोजन का फ्लो लगाएं। अगर नाइट्रोजन नहीं है आपके पास अवेलेबल तो आप रेफ्रिजरेंट यूज़ कर सकते हैं। अगर रेफ्रिजरेंट भी अवेलेबल नहीं है तो लास्ट पॉइंट के ऊपर एयर प्रेशर भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने करना क्या है कि दोनों वाल्व्स की आपने एल्की जो है वो ओपन करनी है। ओपन करने की सूरत में अगर आप लाइन से कर रहे हैं तो आपने 3 वे वाल्व को आगे से कैप से ब्लॉक करना है, ठीक है। देन आपने इसका एयर फ्लो देना है। ये रेफ्रिजरेंट फ्लो हम लोग दे रहे हैं, यहाँ से ये फ्लोइंग चल रही है। 2 वे वाल्व से आपने इसकी ब्लॉकेज को कंफर्म करना है। ब्लॉकेज ना होने की सूरत में आपने कंप्रेसर की वाइंडिंग को चेक करना है। कंप्रेसर की वाइंडिंग को चेक करने से पहले मीटर की दोनों नॉबों को आपस में जोड़ें और मीटर की कंटिन्यूटी को वेरीफाई करें। उसके बाद कंप्रेसर की वाइंडिंग की शॉर्टेज को चेक करें कि कोई भी वाइंडिंग जो है वो बीप की आवाज़ ना दे रही हो। शॉर्टेज चेक करने के बाद तीनों वाइंडिंग्स की रेजिस्टेंस को चेक करें। डीसी इन्वर्टर कंप्रेसर होने की सूरत में तीनों वाइंडिंग्स की रेजिस्टेंस सेम होगी और ऑन ऑफ कंप्रेसर होने की सूरत में तीनों वाइंडिंग्स की रेजिस्टेंस रनिंग, स्टार्टिंग और कॉमन वाइंडिंग की डिफरेंट होगी। कंप्रेसर की वाइंडिंग और शॉर्टेज कंफर्मेशन के बाद आपने आउटडोर यूनिट को इंडोर यूनिट के साथ कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद आपने इसको चलाना है। चलाने से पहले आपने ये चीज़ दोबारा कंफर्म कर लेनी है कि 2 वे वाल्व और 3 वे वाल्व की एल्की ओपन हो। कंप्रेसर स्टार्ट होने के बाद आपने इसकी सक्शन और डिस्चार्ज को चेक करें। सक्शन और डिस्चार्ज को चेक करें। एक चीज़ को लाजमी आपने ख्याल रखना है कि यूनिट 30 सेकंड से 1 मिनट से ज़्यादा कंप्रेसर खाली रन ना हो। चेक करने के बाद यूनिट को ऑफ कर दें। कंप्रेसर का ऑपरेशन ठीक होने की सूरत में यूनिट को इंडोर यूनिट के साथ कनेक्ट करें। यूनिट को कनेक्ट करने के बाद यूनिट का वैक्यूम करें। वैक्यूम का स्टैंडर्ड 25 से 30 मिनट है। वैक्यूम कंप्लीट होने के बाद यूनिट में बाय वेट सिलेंडर को वेट स्केल के ऊपर उल्टा रख के चार्ज करें। गैस चार्जिंग के बाद यूनिट का प्रेशर, एम्पेयर्स, कंप्रेसर हेड टेम्परेचर, यूनिट ग्रिल टेम्परेचर और डेल्टा टी स्टैंडर्ड के मुताबिक चेक करें। कंप्रेसर हेड पे लगे डिस्चार्ज सेंसर को हरगिज ना उतारें। अगर कंप्रेसर की फ्रीक्वेंसी अप या डाउन हो रही हो तो यूनिट की अदर पैरामीटर्स को चेक करें। किसी सूरत में भी कंप्रेसर के डिस्चार्ज को कंप्रेसर के हेड से ना हटाएं, क्योंकि कंप्रेसर की सेफ्टी कंप्रेसर हेड पे लगे सेंसर के साथ ही है।